तो आज फ्री डे है, सैटरडे है और हम कहीं जाने की तैयारी कर रहे हैं, पर हमारी बाइक यहाँ पर ख़राब हो चुकी है। देखिए ये अरविंद ब्रो लगे हुए हैं यहाँ पे इसको करने में। वैसे तो बहुत बड़े कारीगर हैं, अब देखते हैं यहाँ पर ये कितना टाइम लेंगे। देखिए हीरो होंडा वन ऑफ द बेस्ट कंपनी इन इंडिया, पर आज इनका टैलेंट शायद फीका पड़ रहा है। देखिए ये इंडिया की खासियत है, कोई भी काम हो रहा हो वहाँ 10-5 लोग ज़रूर खड़े रहते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये प्लग निकालने की तैयारी कर रहे हैं और ये क्या आधार करके मानेंगे इसको। ताकत तो भरपूर है, पता नहीं क्या कर सकते हैं। प्लग की सफाई करते हुए अभी, और इसका करंट चेक किया जाएगा, पर इससे हाथ लग जाए तो ये हमें चेक कर देता है ढंग से ही, क्योंकि इसमें इतना वोल्टेज होता है ना। है करंट तो इसमें मौजूद है, अभी गाड़ी में जान है। अब देखते हैं क्या करते हैं आज। देखिए अब क्या करते हैं ब्रदर, दोबारा अपनी कलाकारी दिखाते हुए। अभी प्लग साफ किया था पर अभी कुछ हुआ नहीं। पेट्रोल चेक करो, पेट्रोल आ रही है या नहीं। अभी प्लग साफ तो किया था लेकिन अभी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। अरविंद भाई लगी हुई कोशिश में। देखिए यहाँ पर ओवर हो गई है ये, पेट्रोल आ रही है इसमें। देखिए बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है यहाँ पर, 2-2:30 बज रहे हैं। तो गाइस देखिए फाइनली भाग भाग के इसको चालू किया जा रहा है और बहुत लंबी रेस छिड़ चुकी है बाइक और अरविंद के बीच में। देखिए देखिए देखिए, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होते हुए अभी तक तो बाइक चालू नहीं हुई है। देखिए अरविंद चौधरी कहाँ तक ले गए हैं इस धूप में, कड़कती धूप में। इनको दिखाई नहीं दे रहा कुछ भी, और ये बाइक के चक्कर में इतना बिजी हो गए हैं कि इसको सही करके मानेंगे। देखिए 40 की स्पीड से भाग के आ रहे हैं। हुसैन बोल्ट के सगे वाले भाई बन चुके हैं ये इस टाइम। हार नहीं माननी है, कर हर मैदान फतेह आज इन्होंने ठान लिया है, लेकिन नहीं, खुश नहीं हो पा रहा। ये गर्मी में बड़े परेशान हो चुके हैं। कुछ मिला के बाइक वो खड़ी, अभी तक लग रहा है बंदा। और देखिए कुछ औजार मिले हमें, ये ताऊ जा रहे हैं इनसे पूरी करने के लिए, और देखिए कुछ नहीं मिल पा रहा है हमको। परेशान हो रहे हैं सारे, कुछ नहीं रिस्पॉन्स मिल पा रहा है हमको। धूप में तभी से लगे हुए हैं। क्या किया जाए आप लोग बताइए, बाइक कैसे चालू होगी? अगर कोई तरीका है तो बताइए आगे से, और बंदों की हम हेल्प किया करेंगे। उठा उठा होगी भाई। देखिए गैस कितने सारे बंदे लगे हुए हैं यहाँ पे दादा की बाइक को चालू करने के लिए, लेकिन अभी तक तो कोई फ़ायदा हो नहीं रहा। लगे हुए हैं, शायद इसकी टंकी में पानी चला गया। सत्येंद्र भाई इसकी पेट्रोल को निकालना पड़ेगा दोबारा। देखिए अपनी अपनी उस्तादी सब दिखा रहे हैं, कोई फ़ायदा हो नहीं रहा। देखिए यहाँ पर तो फाइनली गैस पिछले 1.5 घंटे से लगे हुए हैं पर कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। फाइनली सभी बंदे आ चुके हैं, सत्येंद्र भाई, मैं, अरविंद भाई, 2 जने तो लौट कर भी चले गए, लेकिन कोई फ़ायदा हो नहीं रहा गैस। शायद इसके पेट्रोल में पानी चला गया टंकी में, इस वजह से नहीं हो पा रही। अब लगे हुए हैं अपन सभी इस बाइक में लगे हुए हैं, सब खोला कसी जा रही है। देखते हैं गैस। तो फाइनली गैस देखिए क्या हालत हो रखी है, 1.5 घंटे से लगे हुए थे। फाइनली मैकेनिक को कॉल कर दी गई है, वो आएगा, वही ठीक करेगा। अब इसको 1.5 घंटे स्ट्रगल तो किया है, लेकिन उसमें कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, उसके लिए औजार लाने पड़ेंगे, वो है नहीं हमारे पास। बना के तो जाते गैस। फाइनली अब चलते हैं पानी की तरफ, थोड़े ठंडे होकर दिखाएंगे आपको, या आप पानी को देखकर ठंडे हो लेना। देखिए हम थोड़ा हरियाली की तरफ और ठंडे की तरफ आ चुके हैं।
देखिए नज़ारा आपको दिख ही रहा होगा। पानी इधर ठंडा हो लीजिए, पानी पी लीजिए। आप भी लोग बड़े परेशान हो चुके हैं बाइक को ठीक करके। हमारे गांव के और हमारे इलाके का एक फ़ायदा है कि यहाँ पर पानी बहुत ऊंचा निकलता है नलों में। आपको नल चलाना नहीं पड़ता, सेंस करना पड़ता, छीना पड़ता है, तुरंत पानी आ जाता है। 8-10 फुट पे पानी निकल आता है यहाँ पर। समझ लो राजस्थान का एक 20वां हिस्सा 1/20। देखिए यहाँ पर कितनी हरियाली है, कितना सुकून भरा। तो यहाँ पर पानी, और ये है अलग अलग जभी तो दुनिया हमारे गांव की दीवानी। देखिए कितनी धूप हो रखी है और यहाँ का मौसम इतना अलग ही हो रहा है गाइस। ये फ़ायदा होता है हरियाली का, पेड़ों को जभी तो बचाना चाहिए। पर्यावरण बचाओ तो अपने स्वास्थ्य को बचाओ। देखिए पर्यावरण यहाँ का कितना अच्छा है हमारे गांव का। कावरे आगे इतना देते पीछे देते हैं जो करेंगे। अरे कावड़ को राइट एंड में लिया जाता है। कल गाइस प्लान बना रहे हैं अपन कि कावड़ लेके आए। देखिए गाइस यहाँ पर हम आ चुके हैं नहर की साइड। यहाँ पर थोड़ी बहुत परिक्रमा चल रही है, अभी धूप है इस वजह से। जा रहे हैं हम नहाने के लिए, अभी जाएंगे और फिर आपको दिखाएंगे ना करें कितना पानी है। अभी हमारे साथ साथ लोग और गर्मी भी ज़्यादा हो रही है गाइस। जलेबी नाम जलेबी मार कछुना आ तो है माना कछुआ वा जलेबी लाने की बात कर रहे हो आप? वहाँ पर दुकान है ही नहीं, जलेबी कहाँ से लाओगे? ना ऐसा को घर गए माते मैं गए जलेबी वहाँ मिल सकते हैं प्रधान के द्वार पे। कौन कौन दुकान गई माते बताऊं? केटू की गई, लंगड़ा की गई, ठीक है। तो ऑलमोस्ट वी हैव रीच्ड। कहाँ पे तो रब्बा ने तुझको बनाने में खोली है हुस्न की सारी तिजोरियाँ। केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में। देखिए ये है अपने यहाँ की गंग नहर। पानी डुबाऊ है ये, एक कम नहीं है पानी। पानी ये अपने यहाँ की नहर। और देखिए क्या नज़ारा है, ये अलग ही। तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए, तू है तो मुझे फिर और क्या चाहिए। सुनो ना संग मर मर की ये मीनारे कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे। आज से दिल पे मेरे राज तुम्हारा, ताज तुम्हारा। सुनो ना संग मर मर की ये मीनारे। ये बच्चे बड़े हैं गंदे, इनकी बातों में ना आना। अरे ये योद्धाओं की लड़ाई होते हुए